हाय गाइस, तो आज है हमारे पास क्रैक्स बॉल्स। तो ये बनी है किससे? विद गुडनेस ऑफ कॉर्न। तो ये बनी है कॉर्न से। तो पता है ये कैसी है? छोटी छोटी सी बाउल्स है, इसमें बहुत ही क्यूट लगती है ये। इसे ना देखो, आपने देखा पैकेट के बाहर लिखा था पापड़ी चाट, तो मतलब क्या मैं इसे क्या चाट के जैसा भी सर्व कर सकती हूँ इसमें कुछ डाल करके ऐसा? तो अब ये देखो ये कैसी दिख रही है, सुंदर सी है ना, काफ़ी छोटी छोटी सी बाउल्स है इसमें बनी हुई। इसमें नहीं, मतलब ये छोटी छोटी सी बाउल्स बनी हुई है। यह कॉर्न से बनी हुई बेक्ड है बिल्कुल।